हेलो दोस्तों, मैं रामनीता गांधी, मैं एक होम्योपैथिक विशेषज्ञ हूँ। मैं आज बात करूंगी जिन लोगों को बार-बार सर्दी जुकाम आ जाती है, जिन लोगों का मेंटल या फिजिकल जो हेल्थ है वह कमजोर है, यानी कि जिनकी शारीरिक गठान कम है, यानी कि शरीर की वृद्धि कम हुई है, जो नाटे, मोटे, थुलथुले जैसे दिखते हैं और जिनकी याददाश्त शक्ति कम है या बुद्धि में कोई विकृति है, तो ऐसे लोग बेराइटा कार्ब ले सकते हैं। इसके अलावे जो बुजुर्ग व्यक्ति है, बुजुर्ग स्थिति में भी, वयस्क स्थिति में भी अगर बच्चों जैसी हरकत कर रहे हैं, तो ऐसे में भी बेराइटा कार्ब ले सकते हैं। जो बुजुर्ग 50 से अधिक हैं, 60 के लगभग हैं या 60 से भी अधिक हैं, ऐसे लोगों के मसल्स वीक हो जाते हैं, सुनने की शक्ति चल जाती है, देखने की शक्ति कमजोर हो जाती है, साथ में डाइजेशन कमजोर हो जाता है। इसके अलावे उनके यूरिन और स्टूल हॉल्ट की स्थिति कमजोर हो जाती है, यानी मसल्स वीक होने की वजह से यूरिन और स्टूल अपने आप निकल जाते हैं या उसको कंट्रोल नहीं कर पाते, बहुत तेजी से उनको बाथरूम की तरफ भागना पड़ता है, तो ऐसी स्थिति के लिए बेराटा कार्ड का उपयोग करना चाहिए। अगर बुजुर्ग व्यक्ति है, अगर 60 से ऊपर हैं, तो उन्हें सप्ताह में 2-3 दिन जरूर उपयोग करना चाहिए। ब्रेटा का 200 में अगर यह 50 के एबव है या 40-45 के एबव है, तो ऐसी स्थिति में आप वीकली एक डोज ब्रेटा का 200 की ले सकते हैं। जिन महिलाओं का जो है कि यूरिन कंट्रोल नहीं हो पाता, हॉल्ट नहीं हो पाता, उन लोगों के लिए भी यह लाभकारी है। जो लोग नाटे, मोटे, थुलथुले हैं, उन लोगों के लिए भी यह लाभकारी है। जो लोग जिनकी स्मरण शक्ति कमजोर है, जिनको बार-बार जो है कि गुस्सा आने लगता है, कान से सुनने की तकलीफ होती है, उन लोगों को भी वेराइटा कार्ब ले सकते हैं। जिन लोगों को बार-बार गले का इन्फेक्शन होता है या एक सर्दी ठीक नहीं होती, दूसरी सर्दी आ जाती है, उन लोगों को भी वेराइटा कार्ब लेनी चाहिए। हमेशा यह दवाई स्मरण करनी चाहिए, बहुत सारे कामों में लाभदायक है। जिन लोगों का स्वप्न दोष होता है, जो युवा मास्टरबेशन करते हैं और जिनको रात में स्वप्न दोष होता है, उन लोगों के लिए वेराइटा कार्ब बहुत ही अच्छी दवा है। जय हिंद, जय भारत।